राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग ने क्लर्क एवं जूनियर असिस्टेंट भर्ती फेज 2 परीक्षा यानी टाइपिंग टेस्ट और प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए कार्यक्रम शेड्यूल जारी कर दिया है। जिन्होंने लिखित परीक्षा पास कर ली है अब वो फेज 2 में शामिल हो सकेंगे। नोटिफिकेशन के अनुसार कंप्यूटर आधारित हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट एवं दक्षता परीक्षण का आयोजन जनवरी के 21, 22, 23 और 24 जनवरी को किया जाएगा। परीक्षा का आयोजन 2 शिफ्टों में होगा। पहली शिफ्ट का जो समय होगा वो 10 से 12 होगा और जो दूसरी शिफ्ट का समय होगा वो 3 से 5 बजे तक होगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो जानकारी दी गई है उसमें राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग द्वारा टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण का आयोजन जयपुर शहर से निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर किया जाएगा। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों पर बोर्ड द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा। किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा हेतु स्वयं का कीबोर्ड साथ लाने मना है। वहां कीबोर्ड दिया जाएगा। अभ्यर्थियों के परीक्षा केंद्र पर अपने एडमिट कार्ड की कॉपी, फोटो आईडी कार्ड या आधार कार्ड का पहचान ले जाना होगा। पहचान पत्र की फोटोकॉपी मान्य नहीं होगी। अभ्यर्थी अपने साथ पासपोर्ट साइज की रंगीन फोटोग्राफ और साथ ही में पेन ले जाएंगे। अभ्यर्थी को मॉक टेस्ट ट्रायल हेतु लिंक बोर्ड द्वारा वेबसाइट पे उपलब्ध करा दिया गया है। इस भर्ती के जरिए कुल 4197 पदों पे उम्मीदवारों की नियुक्ति होगी, जिसमें 645 नॉन टीएसपी के हैं और जूनियर असिस्टेंट नॉन टीएसपी के 2788 पद हैं और वहीं 746 पद टीएसपी के लिए आरक्षित हैं।